ये माल और दौलत कुछ नहीं है ये सिर्फ दुनिया का चमकावा है जिसमें हम फंस चुके हैं और बड़ी बुरी तरह से फंस चुके हैं और आज हमारी हालत भी ऐसी है हम अपना स्टेटस बचाने के लिए जनाब अपने बहन भाइयों को अपने से दूर रखते हैं जो हमारे बहन भाई गरीब हो ना उससे हम दूर रहते हैं और बहाने ढूंढते हैं कि कोई लड़ाई हो जाए और बात चीत मिलना मिलाना उठना बैठना आना जाना हर चीज खत्म हो जाए वजह क्या है यार मेरा सोसाइटी में नाम है मेरा एक स्टेटस है अगर मेरी गरीब बहन मेरे पास आ जाए मुझसे रिश्ता मांग ले तो मैं तुझे रिश्ता दूंगा तू मेरी बेटी को क्या खूब वहाँ पर ठीक रखेगी खुश रखेगी मैं तो एक अमीर साधा हूँ तू तो गरीब है हम तो इस चक्करों में जनाब अपनी बहन भाइयों को छोड़ देते गए और ये वाकता हकीकत बात है अब आगे ईद आने वाली है हर बंदा अपने जहन में ये बात दर्ज कर ले और इसको अपने जहन में महफूज कर ले भाई एक बहन अपने भाई के लिए जिस तरह टूट के दुआ करती है ना दुनिया की और कोई भी चीज़ दुआ नहीं करती जितना बहन दुआ करती है और हमारी गरीब बहन हो तो जनाब हम उसको मिलने से गए तो ये हमारा स्टेटस और हमने स्टेटस खुद बनाया है वासीफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं ये शायर गुजरे वो फरमाते हैं कि एक जो हाकिम है ना जो मालिक है उसका जो मातहत है वो तब ऐसे जा कहीं ऊंची मरतब और मकाम पर पहुंच सकता है उसको मैं मालिक कहता हूं कि जब उसका मातहत तहत उसका मातहत ना हो मतलब क्या बात बड़ी छोटी सी है लेकिन अगर इसको सोचा जाए तो बड़ी बात है कि हमारा जो मातहत है वो हमारा मातहत ना हो वो हमारा भाई हो जैसा हम करें वैसा उसके साथ करें और यह हदीसों में आया है अबू दाऊद ये हदीस मुबारक है ये हदीसों की किताब है सुना बदाउट उसमें हदीस है उसका एक जुमला ये भी गया तीन जुमले उसमें लेकिन मेरे मौजू के मुताबिक एक जुमला आता है उसमें कि अपने भाई के साथ मतलब जो आपके मातहत है जो आपका काम कर रहा है जो आपका नौकर है उसके साथ उसने सलूक करना है ठीक है ना और उसकी ताकत से ज़्यादा उससे काम नहीं करवाना अगर करवा भी लिया तो साथ उसके मदद भी करवा दिया और हम कहते हैं भाई इसने हज़ार रुपया लेना तो हज़ार का काम करें हम तो बड़े बेदर्द हो गए हैं भाई हम खूनी रिश्ते तबाह कर रहे हैं हर चीज़ ख़त्म कर रहे हैं सिर्फ अपना नाम बचाने के लिए अपना स्टेटस बनाने के लिए और ये स्टेटस हमने बनाया यार स्टेटस को चेंज करो ना भाई आप अभी हमारा स्टेटस है ना भाई हमारी एक लेवल एक दर्जा है क्या है जी जो मालदार बंदा है उसकी ठाट बाट है जी जिसके पास कुछ नहीं है उसको कोई पूछते ही नहीं है और ये हमारे जैसे दीनदार लोगों की भी अब जनाब इस तरह की आदत बन चुकी है कोई गरीब अगर टाइम लेने आया तो जनाब दो तीन महीने बाद साल बाद टाइम है अगर कोई मालदार लेने आ जाए तो कहते हैं यार आपने तकल्लुफ़ क्यों की है हम खुद आ जाते हैं आपके पास यार हाथ है यार ये लेवल है कोई इस लेवल का हमने करना ही किया है यार कि जो मरने के बाद हमारे किसी काम के नहीं है देखियो ना कितने बड़े बड़े बादशाह हैं है किसी का नाम किसी का नाम नहीं है दाता साहब का नाम है ना एक हजार साल गुजर चुका है नाम बाज रहा है ना और दौलत तो नहीं थी अखलाक था ख़दमत दीन था नाम बाज रहा है आप में से कोई भी बंदा जनाब बताए ना मुझे हम में से तीसरी या चौथी पीढ़ी का नाम हमें आता है दादा का आता होगा परदादा का चौथी नस्ल का या पाँचवीं नस्ल का नाम नहीं आता वजह क्या है भाई हम अपने स्टेटस के पीछे लगे हुए हैं स्टेटस को बदलो भाई ये बनाओ कि भाई हमारे पास अल्लाह अगर हमें हमें और दौलत दिया है अगर हमें अल्लाह ताला ने नवाज़ दिया है तो भाई हम अपने साथ वालों का ख्याल रखें अमीर वो नहीं है भाई जिसके पास मौल और दौलत हो हकीकी मानों में अमीर बंदा वो है जिसका दिल बहुत बड़ा हो जिसका दिल सबसे ज़्यादा बड़ा हो वो हकीकी मानों में अमीर है भाई और मैं ये समझता हूँ कि जिसके पास मौल और दौलत है और उसको संभाल के रखता है वो अमीर नहीं है भाई वो शूम है वो कंजूस बंदा है और ये हजूर पाक सलाम ने कसम उठाकर कहा भाई किसी के साथ आप अगर कोई चीज़ तकसीम करते हो सदका करते हो जक़ात करते हो तो मैं मोहम्मद ये कसम उठाकर कहता हूँ सल्ह्ल तसलमत कि तुम्हारा माल सदका देने से ज़क़़़त देने से किसी लाचार और किसी जनाब ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी करने से तुम्हारा माल कभी कम नहीं होगा ये मैं मोहम्मद वसल्लम कसम उठाकर कहता हूँ नहीं काम होता भाई आप करके तो देखो यार आज की जो बात है ना भाई उसको तो टाइम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है मुझे जो टाइम मिला था वो उसको बिल्कुल ख़त्म हो चुका है भाई तो मेरी गुफ्तु इधर ख़त्म है और आज के जनाब पूरी गुफ्तगुत निचोड़ यह है कि भाई अपना स्टेटस बदलो अमीर गरीब नहीं बल्कि गरीब हमारा है हम गरीब हैं भाई क्योंकि हम किसी को दे नहीं रहे जब हम देंगे तब हम बादशाह हैं तब हम अमीर हैं जब हम किसी को देंगे देंगे तो देखो भाई फिर होता क्या है